अगर आपकी सीलिंग फैन में से खटखट या किसकिस या आवाज़ें आती है या तो फिर सीलिंग फैन हाथ से घुमाने पर घूमता है और स्विच ऑन करते ही जाम हो जाता है, तो खुद करें रिपेयर। आज हम आपको सिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पर हमारे पास सेम एक सीलिंग फैन है, इसको हमने पावर पे लगा दिया है और इसका हम स्विच ऑन करेंगे तो देख सकते हैं ये बिल्कुल जाम हो रहा है। लेकिन ये अगर इसका स्विच ऑफ करके हम इसे मैंने घुमाते हैं तो देख सकते हैं फ्री घूम रहा है और स्विच दबाते ही ये जाम हो रहा है। तो ये देखो फ्री घूम रहा है, स्विच ऑन करेंगे तो ये जाम हो जाता है। तो इस तरह की अगर प्रॉब्लम है तो आप खुद ही कर सकते हैं इसे रिपेयर। तो सबसे पहले आपको कैपेसिटर के कनेक्शन वगैरह जो है इसे खोल लेना है। तो अगर आप नए हैं तो कैपेसिटर कनेक्शन वगैरह खोलने से पहले आपको यहाँ पर एक फ़ोटो खींच के रख लेना है, उसके बाद ही खोलना है ताकि आपको लगाने में दिक्कत ना हो। और यहाँ पर देख सकते हैं ये भी कैपेसिटर काफ़ी पुराना है, 2.5 MFD वाला। तो यहाँ पर हम इसकी जगह न्यू कैपेसिटर लगाएंगे 3.15 वाला। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको खोल दिया है, ये किस तरह से फ्री ओपन हो रहा है। लेकिन कोई भी सीलिंग फैन का ढक्कन जो है इस तरह से फ्री ओपन होना नहीं चाहिए, ये पूरा जाम यहाँ पर बैठना चाहिए। और अगर ये फ्री हो जाता है तो इसी तरह की प्रॉब्लम आती है। तो यानी हम आपको बता देते हैं ये प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये नीचे से भी बाहर आ चुका है, यानी बेयरिंग डायरेक्ट खोल के बाहर आ चुका है। रूटर हमारा बिल्कुल सही है, लेकिन बेयरिंग का जो जगह है तो ये जगह उसका घिस चुका है। घिसने की वजह से ये जगह जो है उसका लॉस पड़ चुका है। लॉस पड़ने की वजह से ये यहाँ पर हम बेयरिंग को इस तरह बिठाएंगे तो देख सकते हैं बेयरिंग हमारा पूरा यहाँ पर थोड़ा गैप रहता है। तो अगर यहाँ थोड़ा भी लॉस हो जाता है या फ्री हो जाता है तो ये प्ले हो जाता है कोयल। इस तरह से देख सकते हैं ये कोयल बिल्कुल प्ले हो रहा है। तो यहाँ पर जब इसमें हम पावर सप्लाई देते हैं तो ये मैग्नेट होता है, तो एक दूसरे के पकड़ने के दरमियान ही हमारा फैन वर्क करने की प्रोसेस है। लेकिन जब ये नीचे से हो या ऊपर से हो प्ले हो जाता है यानी घिस जाता है, तो भी हमारा रूटर जो है साइड ले लेता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से ये रूटर कितना साइड ले रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रूटर बहुत सारा साइड ले रहा है। तो हम आपको आज दिखाएंगे अगर इस तरह से आपका बेयरिंग की जगह अगर घिस जाए यानी बड़ा हो जाए तो किस तरह से आपको इसको बेयरिंग को जाम करना है। क्योंकि इसके जगह आप कुछ भी चीज़ पत्ती वगैरह यहाँ पर डाल नहीं सकते। यहाँ पर देख सकते हैं कोयल रूटर जो है हमारा कितना घिस चुका है, ये पूरा घिस चुका है रूटर। और इसका रिंग जो है, रिंग के अंदर भी आप देख सकते हैं इसमें पूरा घिस चुका है, क्योंकि ये रूटर साइड ले रहा है। क्योंकि इसके नीचे से और ऊपर से दोनों साइड में प्ले हो चुका है, जिसकी वजह से ये साइड ले रहा है। तो ये देख सकते हैं बेयरिंग की जगह, तो ये यहाँ पर सही है, पूरा पकड़ के बैठा हुआ है। तो यहाँ पर घिस चुका है। तो यहाँ पर हम इस तरह से एक छेनी की मदद से आपको यहाँ पर एक कट लगाना है, एक नहीं पूरा राउंड कट लगाना है। तो इस तरह से छेनी को पकड़ के हमारे से इस तरह ठोक लगाएंगे, धीरे धीरे करके, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है वरना ये टूट सकता है। आपको धीरे धीरे छेनी या पंच कुछ भी हो, बस इस तरह से आपको पूरा इसके अंदर इस तरह से राउंड करके जगह को चेंज करके पूरा कट लगाना है नीचे से ऊपर तक। आपको ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है, बस हल्का हल्का कट चारों ओर राउंड लगाना है ताकि आपको चारों राउंड बराबर से आपको ये बैठे बेयरिंग। एक ही साइड में ज़्यादा और एक ही साइड में कम इस तरह से लगाना नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने पूरा राउंड जो है हम इस तरह से हम पूरा राउंड मारेंगे। तो आप हम मार लेते हैं, उसके बाद हमको दिखाते हैं किस तरह से हमने मारा है। और यहाँ पर भी हम देख सकते हैं ऊपर की साइड में भी कोयल की कट लगाएंगे, क्योंकि ऊपर से भी यहाँ पर देख सकते हैं हम पूरा कट लगा चुके हैं बेयरिंग के पूरा अंदर। और ये बेयरिंग अभी यहाँ पर जो बैठेगा ये पूरा टाइट होकर बैठेगा। और यहाँ पर हम अभी कट लगाएंगे, क्योंकि ये ऊपर का बेयरिंग का जो जगह है ये बेयरिंग का जगह प्ले हो चुका है, यानी रूटर का जो ये पॉइंट ये जगह है यहाँ पर बेयरिंग बैठता है ऊपर का साइड का। तो यहाँ पर घिस चुका है, यहाँ पर भी हमने इस तरह से कट लगा दिया है। तो आप ऊपर का जो ढक्कन है ये यहाँ पर पूरा फिट होके टाइट होके बैठेगा। तो सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं ये किस तरह से अभी टाइट होके बैठ रहा है। तो हम आप यहाँ पर बिठाएंगे कोयल को। तो कोयल को अभी यहाँ पर बिठा के ऊपर वाले ढक्कन को नीचे भी देख सकते हैं नहीं जा रहा है, यानी थोड़ा ज़ोर से मारना होगा। कोई भी सीलिंग फैन हो, नीचे का साइड और ऊपर का साइड बस फ्री नहीं होना चाहिए, थोड़ा टाइट होके बैठना चाहिए। तो देख सकते हैं ये अभी नहीं जा रहा है, यानी आपको इसको ज़ोर से दबाना होगा तब जाके अंदर जाएगा, तभी हमारा जो सीलिंग फैन उसका जो रूटर है
बिल्कुल सही जगह, परफेक्ट जगह रहेगा, इधर उधर नहीं भागेगा और यह हमारा कभी भी साइड नहीं लेगा और कभी भी जाम नहीं होगा। क्योंकि जब भी हम पावर कनेक्शन देते हैं यानी स्विच ऑन करते हैं तो ये प्ले होने की वजह से ये साइड ले लेता है। तो अगर यहाँ पर हम इस तरह से बिठाएंगे और ऊपर वाले को भी हम पूरा बेयरिंग हमारा अंदर नहीं गया है तो यहाँ से धीरे धीरे करके इस तरह से टूक लगाना है। और इसके अलावा यहाँ पर आप लकड़ी का एक टुकड़ा लाकर भी मार सकते हैं। तो इस तरह से ठोक लगाना है। और ये अभी रूटर जाम हो रहा है, तो अभी रूटर जो यदि जाम हो जाए तो सबसे पहले आपको तीनों नाट को लगा देना है। उसके बाद रूटर को किस तरह से फ्री करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं रूटर अभी जाम हो रहा है, तो आपको हमार लेके चारों तरफ से धीरे धीरे करके मारना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है। इस तरह से छोटे हमार का यूज़ करना है। तो देख सकते हैं रूटर अभी जाम तक फ्री हो रहा है और आपको नीचे से भी इस तरह से मार देना है, तो भी आपका रूटर जो है ये देख सकते हैं ये फ्री हो रहा है। तो और थोड़ा हम मारेंगे धीरे करके, आपको ज़्यादा फ्री करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये इसको चलाएंगे 2-3 बार लगा के तो ये फिर पूरा सही जगह पर इसका बेयरिंग आ जाएगा, ये फ्री घूमने लग जाएगा। तो पहले के मुकाबले काफ़ी फ्री हो चुका है, फिर भी हम यहाँ पर ठोक लगा दिया है तो देख सकते हैं अभी फ्री हो चुका है। तो इस तरह से आपको अगर फैन लगाने के बाद रूटर जाम हो रहा है तो फ्री करना है। तो ज़्यादा फ्री करने की ज़रूरत नहीं है, तो थोड़ा फ्री हो जाए, बस 1-2 बार घूमेगा तो ये अपने आप ही बेयरिंग अपनी जगह ले लेगा और ये फ्री हो जाएगा। तो अभी नाट को हम पूरा टाइट कर लेते हैं। नाट को ध्यान से आपको टाइट करना है। और अभी हम इसमें कैपेसिटर लगाएंगे टिपकॉन का, देख सकते हैं नया कैपेसिटर लगाएंगे 3.15 का, क्योंकि ये लो वोल्टेज एरिया है। तो लो वोल्टेज अगर एरिया है तो आपका कैपेसिटर हमेशा 3.15 का ही लगाना है। तो कैपेसिटर का कनेक्शन किस तरह से लगाना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं 2 वायर हमने चेंज कर दिया है, क्योंकि 2 वायर अंदर से यहाँ पर देख सकते हैं येलो और रेड वाला था जो अंदर से कटा हुआ था यहाँ पर। तो इन दोनों को हमने चेंज कर दिया है, रेड और येलो के जगह हमने ब्लैक लगाया है। तो कैपेसिटर का कनेक्शन किस तरह से करना है वो भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर हमें हमेशा 3 वायर कलर ही मिलता है, ब्लू, येलो और रेड। तो हमें कैपेसिटर का जो कनेक्शन है वो ब्लू और येलो में देना है, और मेन लाइन जो हमारा कनेक्शन होगा वो रेड में और येलो में होगा। ब्लू वायर में कभी भी मेन लाइन का कनेक्शन नहीं होगा, सिर्फ ब्लू वायर में कैपेसिटर का ही कनेक्शन होगा। तो ये देख सकते हैं अभी हम इसमें मेन लाइन लगा दिया है। तो अभी हम आपके सामने चला के दिखाते हैं, देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। अभी बंद करेंगे तो फिर से चला के दिखाएंगे, तो अभी बिल्कुल भी ये जाम नहीं हो रहा है, देख सकते हैं बिल्कुल ओके हो चुका है। तो इस तरह से आप कोई भी सीलिंग फैन का आसानी से रिपेयर कर सकते हैं घर बैठे खुद।